सब कुछ इन बड़े बड़े स्टील के टैंकों में शुरू होता है। यहाँ लेटेक्स में कुछ एडिटिव्स मिलाए जाते हैं। इससे रबर बैंड मजबूत और ज्यादा लचीला बनता है। इसे इन लंबे घूमने वाले सिलेंडरों पर डाला जाता है। यहीं से रबर की ट्यूब बनना शुरू होती है। अब इन ट्यूब्स को गर्म ड्रम पर पकाया जाता है, जिससे ये सॉलिड और इलास्टिक बन जाती है। अगला स्टेप है इन ट्यूब्स को मोल्ड से निकालना। ये काम बहुत ध्यान से किया जाता है। ये देखिए, रबर की ये लंबी लंबी ट्यूब्स अब कटने के लिए एकदम तैयार हैं। एक सिंगल हाई स्पीड ब्लेड इन ट्यूब्स को परफेक्ट गोलाकार बैंड्स में काट देता है। अब रबर बैंड्स तो बन गए, बस आखिरी स्टेप बचा है सॉर्टिंग और पैकेजिंग। इन्हें पहले छांटा जाता है, फिर पैक करके दुनिया भर में भेज दिया जाता है। तो एक लिक्विड से शुरू हुआ सफर एक काम की चीज पर आकर खत्म होता है।